अस्सलाम वालेकुम। एक नए इन्वर्टर के साथ ये एक 12 वोल्ट का होम एज का ओमेगा का वो यूपीएस है। इसमें प्रॉब्लम ये आ रही थी क्लाइंट की तरफ से कि इसका स्विच जो है वो दबाने पर इसका डिस्प्ले वापस चला जाता था, आता था और चला जाता था। तो इसको सॉल्व करने के लिए हमने इसको खोला और इसमें देखा गया है कि इसका जो फ़ैन भी आवाज़ कर रहा था। तो इसके स्विच तो नहीं मिलता है, इसके रिप्लेसमेंट में एक बट स्विच को रिपेयर करके वापस लगा दिया गया और इसके बोर्ड को क्लीन करके और इसको साफ़ करके लगा दिया गया। पंखे में से जो आवाज़ आ रही थी, पंखा चेंज करके एक नए पंखे से इसे रिप्लेस कर दिया गया है और अब ये अपनी असल कंडीशन में वापस आ गया है।